पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में जमीन धंसने से सड़क पर लगा कीचड़ का अंबार। रास्ता बंद होने से कई इलाकों का संपर्क टूटा। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में भारी बारिश से पुल का हिस्सा ढहा। सिलीगुड़ी से दार्जिलिंग SH-12 से गाड़ियों की आवाजाही बंद। जम्मू कश्मीर के उधमपुर में बारिश से पुल बहने से लोगों की बढ़ी परेशानी। लोगों ने ऑटो रिक्शा को कंधे पर उठाकर नदी के पार पहुंचाया। लोगों ने प्रशासन पर अनदेखी का लगाया आरोप। नेपाल के तराई क्षेत्र में मूसलाधार बारिश की वजह से कोसी नदी का बढ़ा जलस्तर। सुपेला में माइकिंग के जरिए लोगों को किया जा रहा सतर्क। ऊंचे स्थानों पर जाने की अपील। बिहार के सारण में बारिश के बाद बुरे हालात। चौराहों पर भरा पानी। सड़कों पर जलभराव से गाड़ियों की रफ्तार थमी। बिहार के 2 जिलों में रेड और 4 जिलों में ऑरेंज अलर्ट। आज बिहार में 1 दर्जन से ज्यादा जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। रोहतास में बारिश से तबाही। कई मकानों को नुकसान। बिजली आपूर्ति भी बाधित। बिहार के सीतामढ़ी में बारिश से तालाब बनी शहर की सड़कें। जलभराव की वजह से लोगों को आवाजाही में परेशानी। पानी में फंसकर कई गाड़ियां हुई खराब। बिहार के दरभंगा में पानी की निकासी का सही इंतजाम नहीं होने से सड़कों पर जलभराव। नगर निगम पर लोगों ने लगाया लापरवाही का आरोप। बिहार के सुपौल में 8 घंटे की बारिश में खुली प्रशासन की पोल। अस्पताल और थाने में भरा पानी। 3 साल पहले करोड़ों की लागत से तैयार हुए थे भवन की हालत खस्ताहाल। थाना प्रभारी के चैम्बर में घुसा पानी। बिहार के मोतिहारी में अस्पताल के अंदर जलभराव। पानी पानी हुआ अस्पताल परिसर। OPD और जनरल वार्ड में जलभराव होने से बढ़ी मरीजों की मुश्किल। बिहार के जहानाबाद में 2 घटनाओं में बिजली गिरने से 3 लोगों की मौत। कई लोग झुलसे। बिहार के रोहतास में भारी बारिश से गेहूं के गोदाम में भरा पानी। गोदाम में रखा फर्टिलाइजर, सीमेंट और गेहूं हुआ बर्बाद। सोनभद्र में सहकारी समिति के गोदाम में पानी भर जाने से भीगा खाद। दुपेपुर के बिजली स्टेशन से विद्युत आपूर्ति भी बाधित। जम्मू कश्मीर के बारामूला में बारिश के साथ गिरे ओले। तेज हवा और ओलों की वजह से किसानों की फसलों का नुकसान। ओलावृष्टि से सेब के उत्पादन पर हो सकता है असर। जम्मू के कटरा में माता वैष्णो देवी धाम में पसरा सन्नाटा। आज से 7 अक्टूबर तक यात्रा पर रोक। मौसम विभाग के अलर्ट के चलते किया गया फैसला। राजस्थान के हनुमानगढ़ में नहर में गिरा ट्रक। बेकाबू होकर ट्रक ने नहर में गिरने की आशंका। मौके पर मौजूद लोगों ने चालक को सुरक्षित बाहर निकाला। नहर में पानी कम होने से बची जान। चक्रवाती तूफान शक्ति तेजी से बढ़ रहा है आगे। कल महाराष्ट्र और गुजरात से टकरा सकता है तूफान। सबसे ज्यादा असर पालघर के पश्चिमी तटीय क्षेत्र पर पड़ सकता है। आगरा के खेरागढ़ में लगातार तीसरे दिन रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। नदी में लापता 7 लोगों की तलाश जारी। नदी के बहाव को किया गया डाइवर्ट। जम्मू कश्मीर के सोनमर्ग के पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी का दौर जारी। पहाड़ पर बिछी बर्फ की सफेद परत। मौसम विभाग ने 7 अक्टूबर तक जताया है खराब मौसम का अनुमान। हिमाचल के प्रदेश के लाहौल स्पीति में बदला मौसम। तेज हवाओं के साथ बर्फबारी जारी। पहाड़ी क्षेत्रों में बढ़ी ठंड। किन्नौर, कुल्लू और कांगड़ में भी हुई बर्फबारी। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा में पहाड़ियों पर बर्फबारी। तापमान में गिरावट। बर्फबारी के साथ ही ठंड ने दी दस्तक।
उत्तराखंड के उधम सिंह नगर में मौसम में बदलाव से जंगली जानवरों को मिली राहत। जंगल में जानवरों की चहल पहल बढ़ी। हाथी और चीते घूमते हुए नजर आए। पर्यटकों की भी संख्या बढ़ गई। बाबा चैतन्यानंद मामले में एक और नया खुलासा। बाबा का प्रधानमंत्री कार्यालय का फर्जी पहचान पत्र मिला। शिकागो यूनिवर्सिटी की मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की फर्जी डिग्री भी बरामद। राजस्थान के जयपुर में कांग्रेस का सरकार के खिलाफ प्रदर्शन। सिरप से हुई मौत के लिए मुख्यमंत्री भजन लाल को बताया दोषी। कंपनी को बचाने का भी आरोप लगाया। मध्य प्रदेश में हुए कफ सिरप केस में एक और एक्शन। बच्चों को सिरप खिलाने वाले डॉक्टर प्रवीण सोनी निलंबित हुआ। कल छिंदवाड़ा पुलिस ने की थी आरोपी डॉक्टर की गिरफ्तारी। जहरीला कफ सिरप पीने से मध्य प्रदेश में 15 बच्चों की हुई मौत। अकेले छिंदवाड़ा में गई 14 मासूमों की जान। बच्चों को दवा खिलाने वाला डॉक्टर गिरफ्तार, निलंबित भी किया गया। कफ सिरप से बच्चों की मामले पर केंद्र सरकार की बढ़ी चिंता। हेल्थ सेक्रेटरी आज शाम 4 बजे करेंगे बैठक। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के हेल्थ सेक्रेटरी और ड्रग कंट्रोलर वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए होंगे शामिल। कफ सिरप को लेकर उत्तराखंड में भी मेडिकल स्टोर पर छापेमारी। सरकार ने सिरप को लेकर जारी की एडवाइजरी। कोई भी डॉक्टर बच्चों के लिए प्रतिबंधित सिरप न लिखे। महाराष्ट्र के बुल्ढाना के बावनबीर गांव में देवी के विसर्जन जुलूस पर पथराव। 20 से 25 लोग घायल। फिलहाल गांव में काबू में हालात। बरेली हिंसा के आरोपी पर बुलडोजर एक्शन जारी। डॉक्टर नफीस के बारात घर पर आज भी बुलडोजर से कार्रवाई। बरेली में बवाल करने वाले अब तक 83 लोग गिरफ्तार। समस्तीपुर में अब बीजेपी के रोसड़ा विधायक वीरेंद्र कुमार पासवान के विरोध का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। छात्रों ने जमकर की नारेबाजी। माहौल को भांपकर निकले विधायक। पटना में तेज प्रताप यादव का दिखा अंदाज। धोती कुर्ता पहनकर रैंप वॉक करते दिखे तेज प्रताप यादव। लोगों ने दोबारा की रैंप वॉक की फरमाइश। कानपुर देहात के कंचौसी बाजार में श्रीमद् भगवत कथा सप्ताह में जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हुए शामिल। इस मौके पर मनोज सिन्हा ने 112 बच्चों को सुकन्या समृद्धि खाते के पासबुक सौंपे। श्रीमद् भगवत कथा का आयोजन अकबरपुर से बीजेपी सांसद देवेंद्र सिंह भोले ने किया था। राजकीय अतिथि गृह में बदला आयोग जाएगा। दिल्ली में केजरीवाल के लिए जीर्णोद्वार किया गया बंगला। दिल्ली सरकार बना रही योजना। अन्य राज्य भवनों की तरह जल्द ही खुलेंगे कैंटीन। राजस्थान के भीलवाड़ा में युवक टावर पर चढ़ा। अपने प्रेमिका के घर वालों पर लगाया जबरदस्ती शादी करने का आरोप। पुलिस ने की युवक को समझाने की कोशिश। हैदराबाद निवासी पोले चंद्रशेखर की अमेरिका के डलासा शहर में हत्या। लुटेरों ने की गोली मारकर हत्या। उच्च शिक्षा के लिए डलास गए थे चंद्रशेखर। परिजनों से मिले बीआरएस विधायक टी हरीश राय। शामली में 15 साल पुरानी रंजिश में हत्या। बेटे ने पिता की हत्या का बदला लेने के लिए आरोपी को मारी गोली। अस्पताल जाते समय हुई मौत। साल 2011 में हुई थी आरोपी के पिता की हत्या। फिरोजाबाद में 2 करोड़ की लूट में पुलिस का खुलासा। वारदात में शामिल 6 बदमाश गिरफ्तार। पुलिस ने 1 करोड़ रुपए से ज्यादा की नकदी और अवैध हथियार किए बरामद।